हकीकत को कहना बगावत नहीं है, मगर उसको सुनने की आदत नहीं है। हमें भी जरा धूप में बैठने दो, ये सूरज तुम्हारी अमानत नहीं है। अगर झील में फेंका होगा पत्थर, अगर झील में फेंका होगा पत्थर, तो लहरों का उठना शरारत नहीं है। आजादी आजादी है सबकी रहेगी, तेरे बाप की ये वरासत नहीं है, तेरे बाप की ये वरासत नहीं। अखिलेश भैया जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, समाजवादी पार्टी जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, मुलायम सिंह यादव जिंदाबाद, जिंदाबाद जिंदाबाद, अखिलेश